हर घर का एक ही प्रॉब्लम है, चार्जिंग पोर्ट्स कम पड़ जाते हैं और अडाप्टर्स एक दूसरे को ब्लॉक करते हैं। अब इस मेस का परफेक्ट सॉल्यूशन है ब्लैक्ट इलेक्ट्रोटेक पावर क्यूब। ये एक 7-in-1 स्मार्ट चार्जिंग स्टेशन है जो बनाए आपका सेटअप सुपर क्लीन एंड सुपर एफिशिएंट। इस क्यूब में मिलते हैं 4 वाइड स्पेस्ड एसी आउटलेट्स जिसमें बड़े बड़े अडाप्टर्स कंफर्टेबली फिट हो जाते हैं और 3 USB-A स्मार्ट पोर्ट्स जो डिटेक्ट करके हर डिवाइस को देता है ऑप्टिमम चार्जिंग स्पीड, चाहे वो फोन, टैबलेट या पावर बैंक। फास्ट एंड सेफ चार्जिंग इज गारंटीड और इसके साथ आता है एक 5 फीट हेवी ड्यूटी कॉर्ड एंड 45 डिग्री फ्लैट प्लग जो टाइट कॉर्नर्स में भी इजीली फिट हो जाता है। इसकी डिजाइन है कॉम्पैक्ट एंड स्टाइलिश, लाइटवेट, ट्रैवल फ्रेंडली and even cruise friendly. You get a built-in overload, over voltage and overcurrent protection and fire resistant body. On the top side you get a reset switch. So in case of overload, you can just press the switch and the cube will reset itself. तो आपकी devices भी secure और आप भी stress free. चाहे घर हो, ऑफिस हो, किचन सेटअप या ट्रैवल, एक क्यूब से 7 डिवाइस तक चार्ज करो easily. So switch to Blackt Electrotech's Power Cube. Compact, safe, powerful and smart.